गुड इवनिंग ऑल। सबको देखकर बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत दिन बाद मिले हैं। सावन का महीना और सब नीले हरे रंग में खूब बहुत अच्छा लग रहा है। जब घनघोर घटा अंबर में छाए, कारी कारी बदरिया सावन में आए, अमुआ की डाली पर झूले पड़ जाएं, चारों ओर सावन के मेले लग जाएं, मैं बारिश की बूंदे बन जाऊं तो तुम बादल बन जाना। सावन का महीना और रिमझिम बारिश अलग ही आनंद है। तो कवि, रचनाकार, लेखक इस सावन के जादू से कैसे अछूते रह सकते हैं। तो आइए मैं आप सबको रिमझिम सावन की इस काव्य गोष्ठी में सादर आमंत्रित करती हूँ। आप सबका तहे दिल से स्वागत है। और हम थोड़े से रूल्स के बारे में जान लें भी। जैसे हम सब एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं तो इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, नाम सबका सबको पता है। आइए और अपनी पोइट्री पढ़िए और कोशिश कीजिए भी पोइट्री को समय सीमा के अनुसार ही पढ़िए, ताकि सबको समय मिल जाएगा। नहीं तो फिर प्रोग्राम बहुत लंबा हो जाता है, 2 से 3 मिनट मैक्सिमम भी। चलो किसी का तरन्नुम में है तो थोड़ा सा 2-4 सेकंड एक्स्ट्रा लग जाए तो कोई बात नहीं, पर कोशिश करिए सब लोग अपना समय सीमा के अनुसार ही पढ़िए। और चलो रिमझिम सावन की हम अभी मैम आ रहे हैं 5-7 मिनट में, तो अभी हम शुरुआत करते हैं। मैं अनु रानी को आमंत्रित करती हूँ तो वो बताएंगी। ओवर टू अनु। In the hues of blues, the beauties of CLS and the gentlemen as well. So a warm welcome to all of you. जैसे मैम ने बोला, आपकी कलम किसी परिचय की मोहताज नहीं है। हम सब आपकी रचनाओं से हमेशा प्रभावित रहे हैं और ये हमारा सौभाग्य है कि हम एक दूसरे को सुनने के लिए इस तरह से इकट्ठा हो जाते हैं। और समय सीमा को ही ध्यान में रखते हुए हम ये कोशिश करेंगे कि हम ज़्यादा, एक तो पृष्ठभूमि की बात हो गई, दूसरा हम ज़्यादा समय ना लें और सीधा आपकी रचनाओं पे आएँ। तो हमने एक तरीका बनाया है, लेकिन जो मंच पर आमंत्रित करने की प्रथा है वो है कि कुछ शब्दों से ही कवियों को बुलाया जाता है, ऐसे नहीं बुलाया जाता। तो हम क्या करेंगे कि हमने 4 कवियों को एक स्लॉट में रख दिया है। तो एक मुक्तक या एक दोहे से आपको बुलाएंगे और आपको बता देंगे कि कौन 4 कवि इसके द्वारा हम बुला रहे हैं। तो आप उस तरह से अपनी रचनाएँ भी तैयार रख पाएंगे। तो पहली कुछ पंक्तियाँ सुनिएगा, ये मेरी नहीं है, ये कुछ प्रख्यात शायर हैं, कवि हुए हैं उनकी। तेज़ हवा और शब भर बारिश, अंदर चुप और बाहर बारिश। तेज़ हवा और शब भर बारिश, अंदर चुप और बाहर बारिश। ऐसे पहले कब बरसी थी, ऐसे पहले कब बरसी थी, आँखें और बराबर बारिश, आंखें और बराबर बारिश। और बहुत ही प्यार से, सत्कार से प्रोफेसर गुलधीर मैम को बुलाऊंगी। और ओके, डॉक्टर देवयानी सिंह जी उसके बाद आएंगे, और शैली विज जी, और फिर नीरव नारंग मैम। ये हमारे फर्स्ट स्लॉट में हैं। सेकंड स्लॉट में आएंगे रेखा वर्मा मैम और सुनैना जैन जी, डॉक्टर सुनैना जैन, एंड राजेंद्र सराव मैम और डॉक्टर निर्मल सूद मैम। फिर जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे आपको बताते जाएंगे। शेरो शायरी सही बात है। आइए रेखा जी, मैं रेखा जी से आग्रह करूंगी कि प्लीज़ बहुत प्यार से आइए, आप सुना दीजिए। थैंक यू अनु। चलो ये मौका मिल गया हमें, जो हमें नहीं मिलना था। खोया सावन। तुम्हारे जाने के बाद चला गया है मेरे हिस्से का सावन। घिर घिर कर आते हैं बादल, पर मेरे यहाँ बादल भी नहीं बरसते। क्या तुम अपने साथ ले गए हो वो काली घटाएं और बरसता सावन। कोयल भी गीत प्रेम के नहीं सुनाती, मोर की पीहू भी विरह की अग्नि लगाती। जब कभी गुजरो इधर से तो ले आना साथ मेरा खोया सावन। तपती धरा की प्यास बुझा देना, संग अपने शीतल फुहार ले आना। तुम्हारे जाने के बाद चला गया है मेरे हिस्से का सावन। अब तो भुट्टो में भी स्वाद नहीं रहा, कुछ बेस्वाद और फीके से लगने लगे। समय भी मानो रुक सा गया, दिन लंबे और रातें बेचैन करने लगी। बातें तुम्हारी मुझे सताने लगी, याद तुम्हारी मेरा दामन छुड़ाने लगी।
गुजारिश है तुमसे इतनी सी बस, गुजारिश है तुमसे इतनी सी बस, मिलो या ना मिलो इन राहों पर मुझे मेरी पहली बरसात की फुहार, मेरे भीगे भीगे से दिन और सीली सीली सी रातें, संग मेरा सावन मुझे लौटा देना। तुम्हारे जाने के बाद चला गया है मेरे हिस्से का सावन। धन्यवाद, शुक्रिया। चलो मैं अनु को आमंत्रित करती हूँ, अपनी कोई रचना सुना दे। चलिए मैं एक अपना गीत वो इसी पे आधारित है, कुछ एक इसमें है शब्द मॉनसून से रिलेटेड। और मेरी और परमिंदर मैम की वीडियो है जो बहुत वायरल तो नहीं कहूँगी बट बहुत पसंद की गई थी। तू नदिया की धारों से, पतझड़ से बहारों से, सूरज से सितारों से सीख जरा। हाँ तू नदिया की धारों से, पतझड़ से बहारों से, सूरज से सितारों से सीख जरा कि वक्त बदलता रहता है और क्रम चलता रहता है, वक्त बदलता रहता है और क्रम चलता रहता है। हाँ तू नदिया की धारों से, पतझड़ से बहारों से, सूरज से सितारों से सीख जरा कि वक्त बदलता रहता है और क्रम चलता रहता है, वक्त बदलता रहता है और क्रम चलता रहता है। अंबर के काले अम्बुद कभी गरज गरज गुर्राते हैं, कभी ये बादल बरस बरस कर चैन कनद बन आते हैं। अंबर के काले अम्बुद कभी गरज गरज गुर्राते हैं, कभी ये बादल बरस बरस कर चैन कनद बन आते हैं। बाग की उजड़ी कलियों से, चटक मटकती कलियों से, हाँ बाग की उजड़ी गलियों से, चटक मटकती कलियों से, फूलों की रंग रलियों से सीख जरा कि वक्त बदलता रहता है और क्रम चलता रहता है, वक्त बदलता रहता है और क्रम चलता रहता है। कुदरत के सारे ऋतुओं की करवट से भूखे पर, भूल गई, ऋतुओं की करवट से भूखे पर, क्रमण से घूर्णन से, जल्दी जलधर नीर चक्र से, शशि के हर परिवर्तन से, ऋतुओं की करवट से भूखे परिक्रमण से, घूर्णन से, जलधि जलधर नीर चक्र से, शशि के हर परिवर्तन से, पवन की मीठी बातों से, तूफानों की घातों से, पवन की मीठी बातों से, तूफानों की घातों से, उज्जवल धूमिल रातों से सीख जरा कि वक्त बदलता रहता है और क्रम चलता रहता है। हाँ वक्त बदलता रहता है और क्रम चलता रहता है। सारे क्रम कुदरत के शाश्वत काल चक्र का किस्सा है, सारे क्रम कुदरत के शाश्वत काल चक्र का किस्सा है। हम सब भी तो सूक्ष्म सृष्टि के महाग्रंथ का हिस्सा है। सुख दुख की चंचलता से, कर्मों की प्रतिफलता से, सुख दुख की चंचलता से, कर्मों की प्रतिफलता से और ब्रह्म की चिर अविरलता से सीख जरा कि वक्त बदलता रहता है और क्रम चलता रहता है, वक्त बदलता रहता है और क्रम चलता रहता है। Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. के ऊपर तो इतना नहीं लिखा है इसमें, एक दो पंक्तियां हैं उसकी रेफरेंस, तो इसीलिए ये चुन लिया मैंने।
थैंक यू, थैंक यू। न जाओ कि अभी रात है बाकी, न जाओ कि अभी रात है बाकी, होंठों पर हमारे अभी बात है। अभी तो बरखा की पहली फुहार है, अभी तो बरखा की पहली फुहार है, आने को अभी बरसात है बाकी, आने को अभी बरसात है बाकी। कुछ अपनी कहो कुछ हमारी सुनो, कुछ अपनी कहो कुछ हमारी सुनो, मिलाने को अभी ख्यालात हैं बाकी, मिलाने को अभी ख्यालात हैं बाकी। अधूरी है अभी तक हमारी कहानी, अधूरी है अभी तक हमारी कहानी, दिल से दिल की मुलाकात है बाकी, दिल से दिल की मुलाकात है बाकी। इन नज़ारों को देखकर हैरान होते हो, इन नज़ारों को देखकर हैरान होते हो, देखने को पूरी कायनात है बाकी, देखने को पूरी कायनात है बाकी। शर्माते हो हमारी एक नज़र ही से, शर्माते हो हमारी एक नज़र से ही, दिल में उठते जज्बात हैं बाकी, दिल में उठते जज्बात हैं बाकी। अभी अभी तो साथ चले हो, अभी अभी तो साथ चले हो, अभी तो पूरी हयात है बाकी, अभी तो पूरी हयात है बाकी। सब पूरी हयात बाकी अपने साथ लेकर के साथ साथ चलते रहेंगे। थैंक यू सो मच। Good evening, everybody. I'm sorry I'm coming out of turn. And a few days back, I'd forgotten we were having this poetry recitation, Rim Jim Pe. I was seeing these. आवाज़ आ रही है सबको? So, okay, I didn't edit it. It's going to come as it is. Just 3 short stanzas. तरन्नुम में है, मैं थोड़ा इसको गा के ही बोलूँगी. The title is दिल की पुकार. बहती हवा सनन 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 स्याही घटा, गरज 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 दिल की पुकार, अखियों के द्वार ढूंढे तुझे है मेरे यार, ढूंढे तुझे है ऐ मेरे यार। नदियाँ हूँ मैं बस बहती चलूँ, भंवरों में गहरा तेरा दर्द है, निकलूँ जब उनसे तुझसे मिलूँ, खबर ना मिली फिर बहकती फिरूँ, बहकती फिरूँ, बहकती फिरूँ। नैनों का सावन, नैनों का सावन, बरस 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 बरस, धड़कन ये बोली सिसक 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 सिसक, आजा पिया धड़के जिया, तुझ बिन है जीना अब तो सज़ा, तुझ बिन है जीना अब तो सज़ा। थैंक यू। हेलो हेलो, हाँ जी, सभी को बहुत प्यारी नमस्कार। तो बड़ा खूबसूरत गीत है, ओहरे ताल मिले नदी के जल में, नदे मिले सागर में, ये गाऊंगी। लिरिक्स भूल जाऊं तो मुझे हेल्प कर देना, ठीक है, क्योंकि मेमोरी अब साथ इतनी देती नहीं। हाँ, साथ ही कटे आगे मैम। ओके ओके, प्लीज़ प्लीज़। गुड हेलो, फाइन। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग मैम। और CLS की चेयरपर्सन डॉक्टर स्मिता मिश्रा का मैं तहे दिल से स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं, एक कुशल प्रशासनिक अधिकारी होने के साथ साथ वो साहित्य में भी बहुत रुचि रखती हैं। उनकी अनेक किताबें आ चुकी हैं, किताबों का ट्रांसलेशन भी हो चुका है, और वो हमारे लिए समय समय पर ऐसे आयोजन करती रहती हैं और हम सब मिलते रहते हैं। और ये हमारे लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म उन्होंने दिया हुआ है ट्राई सिटी के लेखकों को, रचनाकारों को। तो
आज इस रिमझिम सावन में मैं आप सबका स्वागत करती हूँ और एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए डॉक्टर स्मिता मिश्रा के लिए और आप सबके लिए जो आज यहाँ पर आए हैं और अपनी रचनाओं से हमें रूबरू कराएंगे। तो मैं अनुरानी को बुला रही हूँ, आगे का अनुरानी। मैम हमने बहुत कोशिश की कि सबको मैं थोड़ा सा वो करके पोक करके कि बुला लूँ, पर कोई सुनाने के लिए राज़ी नहीं था कि मैम आएंगे तभी सुनाए। तो फिर हमने सुना दिया, हम अंताक्षरी से खेल रहे थे। खैर मैं फिर से अपना शेर दोहराऊंगी और मैं जैसे बोल रही थी कि मैम जो भी यहाँ पे प्रेजेंट हैं उनकी कलम किसी परिचय के मोहताज नहीं है, तो हम वो बोलने के बजाय आमंत्रण की जो रीति है उसको निभाते हुए कुछ एक शेर पढ़ेंगे और आप सबको आमंत्रित करेंगे। फिर से सुनिएगा कि तेज़ हवा और शब भर बारिश, तेज़ हवा और शब भर बारिश, अंदर चुप और बाहर बारिश, ऐसे पहले कब बरसी थी आँखें और बराबर बारिश। आँखें और बराबर बारिश बहुत बहुत प्यार से प्रोफेसर गुरदीप गुलधीर मैम को बुलाऊंगी, फिर डॉक्टर देवयानी सिंह जी और शैलीविद जी और फिर नीलम नारंगना। आइए मैम। हेलो, सबको मेरा सलाम, आदाब, नमस्कार। सुमिता जी, आपकी इजाज़त से आगे हो जाऊँ? ओके। सावन के ऊपर ही एक शेर और एक नज़म पेश करूँगी। तो मैं 2 शेर पेश करूँगी। पहला तो वो जो सावन के बारे में जो हम सोचते हैं वसल का, और दूसरा जब सावन में नाराज़गी दिखे। तो पहले शेर अर्ज़ करती हूँ, उर्दू में बोलूँगी। अजब मौजज़ा में, अजब मौजज़ा है सावन में, लंगड़े ख्वाब तेज़ गाम चलते हैं। अजब मौजज़ा है सावन में, लंगड़े ख्वाब तेज़ गाम चलते हैं। किसी वसल की दस्तक के इवज़ राग मल्हार से निकलते हैं। शुक्रिया। और एक शेर, सावन थोड़ा नाराज़ लगे तो हवा ने बर्क से कुछ अनबनी तो की होगी। बर्क बिजली को बोलते हैं। तो हवा ने बर्क से कुछ अनबनी तो की होगी, अब्र रोया है तो कुछ बात भी रही होगी। तो अब्र बादल को कहते हैं। तो अब्र रोया है तो कुछ बात भी रही होगी। तो मैंने वो जो बात उसकी अनबनी की है वो क्लाउड बस्ट के ऊपर मैंने नज़म लिखी है। तो उसका उन्वान है बेसब्र अब्र, बेसब्र अब्र। तो बूंदों का मुसलसल चला सिलसिला, बूंदों का मुसलसल चला सिलसिला, अंबर संभाले आंसू न था इतना हौसला, अंबर संभाले आंसू न था इतना हौसला, सागर ने डर तपश से बुखारा बना दिया, सागर ने डर तपश से बुखारा बना दिया, आहों ने सिरे घटा में खंजर चुभा दिया। शुक्रिया। मुदाखलत के सबब, इसी मुदाखलत के सबब अब्र रो पड़ा, उसका इताब जग के घरौंदे ले उड़ा। इताब क्रोध को बोलते हैं। तो इसी मुदाखलत के सबब अब्र रो पड़ा, उसका इताब जग के घरौंदे ले उड़ा। दर्द छिपाने की सर को खबर नहीं, सर समंदर को बोलते हैं। दर्द छिपाने की सर को खबर नहीं, अश्क रोकने का अब्र में हुनर नहीं, अश्क रोकने का अब्र में हुनर नहीं। इताब ने दिखाया करिश्मा, कुदरती इताब ने दिखाया करिश्मा, सागर के दुख का तो फ़कत बरसात है दरमा, उसका इलाज जो बरसात है। तो कुदरती इताब ने दिखाया करिश्मा, सागर के दुख का तो फ़कत बरसात है दरमा। रिमझिम फुहार जब कभी हो जाए सर गिरा, नाराज़ हो जाए, रिमझिम जब कभी हो जाए सर गिरा, घरौंदे गिरे टूटे और लर्ज़े आशियाँ। घटाएं काली स्याह कभी तेज आंधियाँ, घटाएं काली स्याह कभी तुंद आंधियाँ, शरारे बर्क गूंजे कभी हवा बदगुमा। अपनों के साथ छूटे टूटे दरो आस्था, किससे करें फरियाद लगे जीस्त रायगा। जीवन बेकार लगता है, रायगा बेकार होता है। अपनों के साथ छूटे टूटे दरो आस्था, किससे करें फरियाद लगे जीस्त रायगा। सावन का हवाला तो सब्रो सुकून से है,
प्यास के बुझने के आला फसू से है। आला फसू में जादू, जादू से है। तो सावन का हवाला तो सब्रो सुकून से है, प्यास के बुझने के आला फसू से है। मौला है यही इल्तजा, सावन हो खुशगवार, सब्जा झड़े सुकून हो, फिजा हो पुरबहार। खुदाया घुलती मिट्टी को कैसे बचाया जाए, खुदाया घुलती मिट्टी को कैसे बचाया जाए, किस हीले से गुल अब्र को सब्र सिखाया जाए। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। So the title of my poem is Blue Blush. The sky blushed a bright crimson red from the sultry days of summer, exhausted. The sun opened its eyes and over the horizon dawned. Stretching out its beams like arms, it yawned. The earth was thirsty and for rain hungered. The sky from under powdery clouds pondered. As the whimsical clouds' work was to be done, they rose and in a started caressing the flowers. Okay. The earth was thirsty and for rain hungered. The sky from under pondered. As the whimsical clouds' work was to be done, they rose and in a dark hug started caressing the sun. The flowers looked up, waiting for rain's love showers. With a frown of concentration, rain clouds gathered. They raised their dark arched brows and thundered, puffed their cheeks, blew wild wind and glowered. The rain released all tension and poured, till the earth was drenched in love and a rainbow hovered. A bright blue sky shone above with the rising sun. Refreshed it blushed in a strawberry and peach dawn. Not laden anymore, but fluffy and dandelion light. Cotton candy clouds sailed by cheery bright. In shades of turquoise into the blue heavens, pleasant petrichor and fresh green earth's haven. A pink palette had painted the sky before, but after the torrential downpour, the pink turned to an alluring azure, and blue blushed the sky demure. Next is a very small haiku. It's called Kaleidoscopic. So you have to imagine it. It's spring rain, twin rainbows, iridescent hummingbirds, sipping dewdrop prisms. Thank you. Good evening, everyone. So here is my poem. I wrote it long back, but मुझे लगा बहुत छोटी है, तो फिर मैंने आज फटाफट थोड़ी सी और लिख ली. ये बारिश पर निखरी सी धरा की ताजगी तो देखिए, बारिशों से पत्तों की बानगी तो देखिए. निखरी सी धरा की ताजगी तो देखिए, बारिशों से पत्तों की बानगी तो देखिए. जब धूप ने जता दिया हक आसमान पर, जब धूप ने जता दिया हक आसमान पर, बादलों की बारिशों से नाराज़गी तो देखिए. सर उठाए आ रहे हैं ज़मीन खोद कर, सर उठाए आ रहे हैं ज़मीन खोद कर, नन्हे नन्हे पौधों की सादगी तो देखिए. पत्तों पर ठहरी है बूंदों की झिलमिल,
पत्तों पर ठहरी है बूंदों की झिलमिल, चेहरे पर गिरे तो सूरत चांद सी तो देखिए। सावन का झूला पड़े और जुदाई हो पिया से, सावन का झूला पड़े और जुदाई हो पिया से, सजनी के दिल से निकली रागिनी तो देखिए, सजनी के दिल से निकली रागिनी तो देखिए। आया पाहुन की तरह सावन लिए बादल की ओढ़नी, आया पाहुन की तरह सावन लिए बादल की ओढ़नी, उसे सजाने आई चमचम दामिनी तो देखिए, उसे सजाने आई चमचम दामिनी तो देखिए। अब ये आशिकी का भी मौसम होता है, सावन का महीना, मसरूफ़ होता है मोहब्बत का ये मौसम, मसरूफ़ होता है मोहब्बत का ये मौसम, आँखों में ख्वाबों की पालकी तो देखिए। खुशबू है फ़िज़ा में सौंधी महक रही है, खुशबू है फ़िज़ा में सौंधी महक रही है, मिट्टी की पानी से आशिकी तो देखिए, मिट्टी की पानी से आशिकी तो देखिए। सो मच। सबको नमस्कार। एक मुक्तक हिंदी में। दिल का क्या हाल बताएं अब, दिल का क्या हाल तुझे बताएं तुझे अब, प्यार में इस कदर धड़कने लगा है, प्यार में इस कदर धड़कने लगा है, जेठ की तपती दोपहरी में तेरा प्यार, जेठ की तपती दोपहरी में तेरा प्यार, सावन की फुहार सा बरसने लगा है, सावन की फुहार सा बरसने लगा है। और पंजाबी में एक मुक्तक बोल रही हूँ। राह देखा भरावां दी कदों सिंधारा लियाऊगा, राह देखा भरावां दी कदों सिंधारा लियाऊगा, साल भर उड़ीक रखा ये सावन कदों आऊगा, ये सावन कदों आऊगा। और सावन च तियां दा त्यौहार आंदा है ते तियां ते एक कविता। तियां भी आउंदियां ने तियां भी आउंदियां ने, तियां बेटियां तियां भी आउंदियां ने तियां भी आउंदियां ने, रह जांदियां ने सुनियां दोवें हुण रौनकां नहीं लाउंदियां ने, रह जांदियां ने सुनियां दोवें हुण रौनकां नहीं लाउंदियां ने। गांदियां सी गीत सौण दे दुख सुख वंडाउंदियां सी, गांदियां सी गीत सौण दे दुख सुख वंडाउंदियां सी, हस खेड़ 2-4 दिन यादां दा पिटारा लै मुड़ सोहरे टुर जांदियां सी। रुतां बदलन लग गईयां ने रीतां बदलन लग गईयां ने, रुतां बदलन लग गईयां ने रीतां बदलन लग गईयां ने, पिंगां तां हुण भी पैंदियां ने, पिंगां तां हुण भी पैंदियां ने, गीत सौण दे भी वजदे ने, गीत सौण दे भी वजदे ने, पर रौनकां डीजियां ते लगाउंदियां ने, पर रौनकां डीजियां ते लगाउंदियां ने। ना ओ प्यार हासे ठट्ठे रहे, ना ओ प्यार हासे ठट्ठे रहे, रिश्तियां च मोह दियां तंदां टुट गईयां ने, रिश्तियां च मोह दियां तंदां टुट गईयां ने। नवीं पीढ़ी ने सिख ले ने खेड़े नवें, नवीं पीढ़ी ने सिख ले ने खेड़े नवें, ना ओ चाह ना ओ रीझां रह गईयां ने, ना ओ चाह ना ओ रीझां रह गईयां ने। तियां भी आउंदियां ने तियां भी आउंदियां ने, रह जांदियां ने सुनियां दोवें हुण रौनकां नहीं लाउंदियां ने, हुण रौनकां नहीं लाउंदियां ने। धन्यवाद। अभी आपने सुना गुरदीप गुलधीर मैम जी को, डॉक्टर देवयानी सिंह जी को, शैलीविद जी को और नीलम नारंग जी को। अभी बहुत प्यार से मैं दावत सुखन देती हूँ रेखा वर्मा जी को, और एक बहुत ही कुमार विश्वास जी का बहुत ही खूबसूरत सा मुक्तक है, उसके थ्रू ये बुलाती हूँ कि कोई दीवाना कहता है कोई पागल समझता है, कोई दीवाना कहता है कोई पागल समझता है, मगर धरती की बेचैनी को बस बादल समझता है। मैं तुझसे दूर कैसा हूँ तो मुझसे दूर कैसी है, ये तेरा दिल समझता है ये मेरा दिल समझता है। और फिर सद करूँगी डॉक्टर सुनैना जैन जी को और राजेंद्र सराव मैम जी को। आइए रेखा वर्मा जी। मेरी कविता
का शीर्षक है बारिश की बूंदें और बेटियां। हाँ, बारिश की बूंदें बेटियों के जैसे ही तो होती हैं, निर्मल, निश्चल, पावन, शीतल और थोड़ी चंचल भी, बिल्कुल बेटियों की तरह। पायल की छन छन से, हंसी की खन खन से, बूंदों की टप टप से, रिमझिम की कलरों से कर देती हैं संगीत में पूरे परिवेश को ये दोनों, बारिश और बेटियां। उत्सव हो, पर्व हो, तीज हो, त्योहार हो, खेत हो, खलिहान, पर्वत, पहाड़, नदी, तालाब या प्रकृति का कोई भी उपादान हो, हर लेती हैं सबके ताप को, कर देती हैं शीतल और भर देती हैं सबका खालीपन, बारिश की बूंदें और बेटियां। यदा कदा ही आती जाती रहती हैं, यदा कदा ही आती जाती रहती हैं दोनों, पर जहाँ भी होती हैं वहाँ अपनी शीतलता से सबको अपने होने की अनुभूति करा ही जाती हैं। सबको संभाव से अपनाते हुए रंग लेती हैं सबको अपने ही रंग में, या रंग जाती हैं सबके रंग में, ये दोनों, बारिश की बूंदें और बेटियाँ। धन्यवाद। डॉक्टर सुनैना जैन जी। Very good evening, everyone, ma'am, and all the dear CLS members. So basically, rain or monsoon evoke a range of emotions. For some, it evokes nostalgia, yearning, calls for celebration at times. So the title of my poem is Reunion, and here we have a speaker who is, so rain, basically I've used it as a motive to wash away the negativity of her failed marital relationship and how she embraces how, the life-affirming beauty around her. And here I read. This monsoon, the plush rains will not fail me. This monsoon, my tears will not merge with the raindrops. The first drizzle on an otherwise sultry day, the first drop, pure and pristine, kisses the top of my upper lip. I fish out the tip of my tongue and lick it. It moistens my palate after long. With each swing of my hammock, I ascend to the height of bliss. With each swing of my hammock, I ascend to the height of bliss. The branches of the upright, regal gulmohar dance and sway gently with the rhythm of pitter-patter. A deep breath, and the musky scent of Cape jasmine in the hedge, with its magnanimous white appearance, fills the core of my being. This monsoon, the rains will wash away the grime, the muck of everything. I feel like a guest of honor today. The downpour serves as a welcome drink, inviting me to the main course of simple joys and relaxing moments. The drought of unfulfilled hopes and expectations ends with the onset of this summer rain, as I celebrate the anniversary of separation with him, but a reunion with life, a reunion with life. Thank you, everyone. And ma'am, you have embraced the color theme so beautifully, the green and the blue so well. Thank you. That was a beautiful poem, Sunaina Jain ji, concluding it with a reunion with life. That's beautifully put. राजेंद्र सराव मैम जी से आग्रह करूंगी कि वो अपनी रचना लेके आए. श्रीमती सुमिता जी ते सारे ਸਾਹਿਤਿਕ ਫਰੈਂਡਸ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਨਾਲ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਵਿੱਚ ਇਹ ਤੀਜ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਬੜੀ ਚਾਅ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਸ ਤਿਉਹਾਰ 'ਤੇ ਹਰ ਧੀ ਆਪਣੇ ਪੇਕਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਕੀ ਜਿਹੜੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਆਉਣ ਲਈ ਵੀ ਨਾ ਪੈਸਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਸਾਧਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਕਦੇ ਹਵਾਵਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਅਤੇ ਕਦੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਹੱਥ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਸੁਨੇਹਾ ਭੇਜਦੀਆਂ ਹਨ। ਇਸੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਵਿਤਾ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਪੀੜ ਮਾਪਿਆਂ ਦੀ। ਸੌਣ ਦੀਏ ਬਦਲੀਏ ਕਰ ਐਸਾ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਵਰੀ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਜਾ ਕੇ ਦਸੀਂ ਪੇਕਿਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਨਹੀਂ। ਅੰਮੀ ਖਾਲੀ ਹੋ ਕੇ ਆਨੇ, ਬਾਪੂ ਸੀ ਬਿਮਾਰ ਨਹੀਂ, ਦੱਸ ਭਲਾ ਕੌਣ ਹੁਣ
ਰੱਖਦਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ। ਸੌਣ ਦੀਏ ਬਦਲੀਏ ਬਹੁਤਾ ਕਰਨਾ ਹੈਰਾਨ ਨਹੀਂ, ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਦੱਸ ਮੇਰੇ ਪੇਕਿਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਨਹੀਂ। ਦੱਸ ਭਲਾ ਤੂੰ ਕਦੋਂ ਵਰੀ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਸੀ, ਰਾਤ ਦਾ ਸੀ ਵੇਲਾ ਜਾਂ ਤਪਦੀ ਦੁਪਹਿਰ ਸੀ। ਸ਼ਾਂਤ ਪਈ ਰਾਤ ਵਿੱਚ ਚੀਕਦਾ ਅਸਮਾਨ ਸੀ, ਜਾਂ ਤਪਦੀ ਦੁਪਹਿਰ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਪਹਾੜ ਸੀ। ਸੌਣ ਦੀਏ ਬਦਲੀਏ ਨਾ ਪੁੱਛ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਨਹੀਂ। ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਸਖੀਆਂ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਢਾਹ ਨੀ, ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਸਖੀਆਂ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਹਾਣ ਨੀ। ਰਲ ਕੇ ਬਣਾਏ ਸੀ ਜੋ ਰੇਤ ਦੇ ਮਕਾਨ ਨੀ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਵਿਛੜੇ ਸੀ ਗਲੀਆਂ ਚ ਹਾਣ ਨੀ। ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਕਿਉਂ ਬਣ ਗਏ ਮਸਾਨ ਨੀ। ਸੌਣ ਦੀਏ ਬਦਲੀਏ ਨਾ ਕਰ ਤਕਰਾਰ ਨੀ, ਬਸ ਵਰ ਜਾਣੀ ਪਿੰਡ ਮੇਰੇ ਦਸ ਪੇਕਿਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਨੀ। ਉਮਰਾਂ ਦੇ ਵਿਛੜੇ ਮਿਲਾ ਦੇ ਬਸ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਉਮਰਾਂ ਦੇ ਵਿਛੜੇ ਮਿਲਾ ਦੇ ਬਸ ਇੱਕ ਵਾਰੀ। ਛੂ ਕੇ ਆ ਜਾ ਪਿੰਡ ਦੀ ਸਵਾਤ ਬਸ ਇੱਕ ਵਾਰੀ। ਵਰ ਜਾਨੀ ਵਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬਣ ਕੇ ਫੁਹਾਰ ਨੀ, ਠੰਡੀ ਠੰਡੀ ਹਵਾ ਆਵੇ ਕਰ ਐਸਾ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ। ਸੌਣ ਦੀਏ ਬਦਲੀਏ ਕਰ ਐਸਾ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਵਰੀ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਜਾ ਕੇ ਦਸੀਂ ਪੇਕਿਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਨਹੀਂ। ਦੱਸਦੇ ਨੀ ਪਿੰਡ ਜਾ ਕੇ ਸਖੀਆਂ ਸਹੇਲੀਆਂ ਨੂੰ, ਦੱਸਦੇ ਨੀ ਪਿੰਡ ਜਾ ਕੇ ਸਖੀਆਂ ਸਹੇਲੀਆਂ ਨੂੰ। ਦੁਖਦਾ ਹੈ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਜਦੋਂ ਯਾਦ ਕਰਾਂ ਮੇਲਿਆਂ ਨੂੰ। ਗਿੱਧੇ ਦੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਨੂੰ, ਝੂਲੇ ਦੇ ਹੁਲਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਹੱਥਾਂ ਦੀਆਂ ਚੂੜੀਆਂ ਨੂੰ, ਮਾਂ ਦੇ ਸੰਧਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਸੌਣ ਦੀ ਇਸ ਰੁੱਤ ਵਿੱਚ ਕਰ ਨਾ ਮਲਾਲ ਨੀ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਚੱਲ ਨਾਲ ਨੀ। ਸੌਣ ਦੀਏ ਬਦਲੀਏ ਕਰ ਐਸਾ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਵਰੀ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਜਾ ਕੇ ਦਸੀਂ ਪੇਕਿਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਨਹੀਂ, दसी पेकिया दा। थैंक यू सो मच। बहुत सुंदर पंजाबी लोकगीत जैसी खूबसूरती आपने पिरो दी अपने शब्दों में। डॉक्टर निर्मल सूद जी से आग्रह करूँगी। डॉक्टर निर्मल सूद की 2 पुस्तकें आ चुकी हैं हिंदी कविताओं की और पद्य शैली में लिखती हैं और बहुत खूबसूरती से पिरो देती हैं गाँव की खूबसूरती, शब्दों की खूबसूरती। बहुत बहुत सत्कार से को मेरा नमस्कार। खुशियों का मौसम होता है, बारिशों का मौसम है और त्योहारों का भी है, पर साथ में ही बारिशों का और भी रूप है। पढ़ते हैं, हर रोज़ सुन रहे हैं कि सावन कैसा भयंकर तरह से बरसता है, लेकर आता है। कविता का शीर्षक, मैंने भेजा हवाओं में पैगाम, सिर फिरे बादलों के नाम। क्यों रूठ गए, क्या खता हुई हमसे, फिरते हो बेलगाम। कहीं आ छवि दिखा ओझल हो जाते, कहीं बरस कितना भयंकर क्रोध तुम्हारा, सैलाब बन बरस रहा। कहीं धरा का टुकड़ा देखो, पानी को है तरस रहा। चारों तरफ हाहाकार मचा है, चारों तरफ हाहाकार मचा है। जल पलावन में अग जग बह रहा है। ढोर डंगर खेत खलियान बर्तन भांडे, ढोर डंगर खेत खलियान बर्तन भांडे, गुथली कंथा चूल्हा अन्न धन, मंदिर मूर्ति पेड़ पौधे, ख्वाब ख्वाहिशें उम्मीद के परचम सब ढह गए हैं। हर साल यूं ही बरसते हैं बादल, हर साल यूं ही बरसते हैं बादल। मरु में बूंद बूंद को तरसे सिकता कण। ऐसा जल बहाते हो, काट धरा को बहा ले जाते हो। ऐसा जल बहाते हो, काट धरा को बहा ले जाते हो। बस भी करो रोको यह तांडव, बस भी करो रोको यह तांडव। हाथ जोड़ विनती करते हम, भूल हमारी क्षमा करो, भूल हमारी क्षमा करो। शांत हो जाओ मेघ मल्हार राग सुनो, अपना रूप संवारो। प्यारे बदरा बूंद बूंद बरसो, प्यारे बदरा
बूंद बूंद बरसो रिम झिम का सुरताल सुनाओ, रिम झिम का सुरताल सुनाओ। शुक्रिया। बहुत खूबसूरत कविता मैम, रिमझिम के सुरताल को पिरोती हुई। अगला सदका मैं दूंगी महक वरुण जी को, धीरजा शर्मा मैम को, डॉक्टर मंजीत कौर जी को और डॉक्टर सोनिका सेठी जी को। और बहुत प्यार से स्वागत करती हूँ इन पंक्तियों से कि इस मौसम तक आई यार, इस मौसम तक आई यार बीती रुत की गम सौगात, इस मौसम तक आई यार बीती रुत की गम सौगात, दिल से तो निकली लेकिन होठों पर आ ठहरी बात, तन्हा सी मेरे कमरे में भीग रही है खुद बरसात, तन्हा सी मेरे कमरे में भीग रही है खुद बरसात, छोटे बहर के शेरों में कहना मुश्किल पूरी बात, कहना मुश्किल पूरी बात। बहुत बहुत प्यार से आपको बुलाते। And create wonderful things. So my poem is These Rains. Just pause and pay attention as rains softly fall and murmurs. Trees sway and delight in mirth. Their love from afar is special, eliciting envy from all. The sincerity and intensity of their bond is worthy of being cherished. These gentle rains, its whisper touches my soul as droplets caress the leaves, making me glide through the passage of memories. These soft rains, their enchanting charm captivates me, allowing me to ponder upon the freshness of the soil. These rains falls down on me with intensity, enveloping my mind and heart like a strong emotion. These untainted, pure rains descend freely, without concern for where they land. They make no distinctions. They simply fall happily. These rains, life is like these rains. Sometimes it drizzles, at times it pours. Sometimes there is just a drop on a lotus leaf, letting us explore the sunshine, the rainbow, adding sparkles to the untouched souls. These rains, let us just dance in these rains and spread our wings. Let us feel these rains and not just get wet. Thank you. What a beautiful poem, celebrating rain through these festival of words, I would say. अब धीरजा शर्मा मैम को आवाज़ दूंगी। आइए। धीरजा मैम भी समाज की प्रेरणा में बहुत कुछ लिखती हैं और आज सुनते हैं मौसम के बारे में क्या लिखा है। सावन से। ऐ सावन तो जब भी आना, ऐ सावन तो जब भी आना, थोड़ा थोड़ा सबके हिस्से आना। ऐ सावन तो जब भी आना, थोड़ा थोड़ा सबके हिस्से आना, कहीं तेज तो कहीं हौले से बरस जाना, पर थोड़ा थोड़ा सबके हिस्से आना। वहाँ दूर सूखे से खेतों में पड़ गई हैं दरारें, न पानी की आस न सावन की फुहारें। एक किसान बैठा है बुझी आँखों से आसमान पर टकटकी लगाए, एक चक्कर जरा उधर भी लगा आना। बहुत दिनों से मुस्कुराया नहीं वो, उसके होठों की हंसी लौटा आना। ऐ सावन तो थोड़ा थोड़ा सबके हिस्से आना। एक कवि बैठा है लिखने कविता, एक कवि बैठा है लिखने कविता, उसे प्रेम में भिगो जाना। उसकी प्रेमिका की बाहों में सावन के झूले डालाना, तो थोड़ा थोड़ा सबके हिस्से आना। कुछ बेटियां आई हैं पीहर, कुछ बेटियां आई हैं पीहर एक साल बाद, उनके होठों पे सावन के गीत सजाना। झूले घेवर मेहंदी चूड़ियाँ, बेबाक हंसी बेफिक्र नींद। चाहे कुछ दिन कुछ पल को सही उनका बचपन लौटा जाना, तो थोड़ा कम थोड़ा ज़्यादा सबके हिस्से आना। कुछ रहते हैं शहरों में, कुछ रहते हैं शहरों में फ्लैट नुमा घरों में, उनके बच्चे नहीं जानते आंगन का अर्थ।
उन्होंने नहीं महसूस की कभी मिट्टी की सौंधी महक। शरारत से उनके शीशे की खिड़कियां खटखटा आना, तो थोड़ा कम थोड़ा ज़्यादा सबके हिस्से आना। इस शहर की उस गली में एक घर पे वीरानी है छाई, गुमसुम है भाई, सूनी है कलाई। उनकी बहना काम पर गई थी, लौट कर नहीं आई। उस घर में आंसुओं का जैसे सैलाब आ गया है। सावन झूले मेहंदी राखी को कोई नज़र लगा गया है। इस सैलाब के पानी को और न बढ़ाना, इस सैलाब के पानी को और न बढ़ाना। हौले से बिन आहट उस घर के पास से गुजर जाना, फिर दूर कहीं जाकर खुद को हल्का कराना। ए सावन तो जब भी आना, थोड़ा थोड़ा सबके हिस्से आना। बूंदों भर शरारत, बूंदों भर मौज मस्ती, और बादल भर के खुशियाँ सबके लिए लाना। ए बादल ए सावन तो जब भी आना, सबके हिस्से आना। थैंक यू। बेहद खूबसूरत मैम। मैं इसीलिए बोलती हूँ कि दिलों से जुड़ने वाली कविताएं आप लिखे बिना रह ही नहीं सकते हैं। डॉक्टर मंजीत कौर जी को आवाज़ दूंगी। मैम अंग्रेज़ी में लिखते हैं और आज भी शायद इंग्लिश पोइट्री पढ़ रहे हैं जी। मोस्ट वेलकम मैम। This poem of mine is dealing with a subject which is entirely different from what I have already heard so far. Rather than using the motif of rain as an evocation of romantic idea, this very piece, it is a satire on the fallibility of humans, and more particularly of women, who apparently form communities through kitty parties and social media, but in reality they are unable to forge genuine relationships with one another. Now the situation is thank you. And the situation is the romance in the rains by an old lady, the member of the kitty. Of course, it is based upon the real life incident. The last rain saw her alive and bubbly. The octogenarian trod in the pools outside her balcony, a spectacle she loved of herself when the folds of her sari rose above, for the water's tongue reaching her thighs. Her other hand unfurled the umbrella high, rattled by the music she longed to hear, like the trills of the spring drowning the years, on the islands of palms and warming care, while lying on the golden beaches there. Of late, she lost her nerves, and kitty parties found her hilarious, pleading for louder sounds of the words, as numbers floated before her unheard, had guts to be stubbornly importunate on losing the games well fought for. With the best ladies raising their brows, she was the object of mirth, though. The news of her death appeared one day. Ladies sent condolences in the similar way, like flowers plucked from the same stem and figurines shaped through the singular mold. The outfits fashioned by the corner street tailor, with the lens and cuts grooved in the changeless manner. Lo, to the community of us, they returned like letters unaddressed, and were timely stalled by the one through sagacious interference. Send them to her blood relations, direct them to the right targets, she said. Someone laced the floral words and procured the reply forthwith, a genuine one for everyone, to save the time and lurking concerns and move on with the messages real and fake. The Lady Kamla was thus sent away. Her yearly venture in the rain, they remember, was a muse. So do they say. Thank you. That was a powerful satire, ma'am. Well said. अब आवाज़ दूंगी डॉक्टर सोनिका सेठी जी को। हाँ जी।
आपकी कविता सुनना चाहेंगे। आज आप हिंदी में पढ़ रहे हैं, बहुत ही पावरफुल पोइट्री लिखती हैं और नारी सशक्तिकरण और नारी भावनाओं का। आज कुछ और बोल रही हैं, वही बोल रही हैं, वही बुलंद आवाज़। फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ओके, सो मेरी कविता का शीर्षक है एक संवाद। कविता जो है वो कहने वाली एक नवगर्भिता है जिसने अभी अभी गर्भ धारण किया है और मौसम को देखते हुए वो कुछ शर्माती कुछ सकुचाती अपने प्रियतम को ये खबर सुनाना चाहती है। और वो किस तरह सुनाती है, जैसे इंग्लिश में हम ड्रामेटिक मोनोलॉग्स लिखते हैं, ये नाटकीय एकालाप है। प्रियतमा कह रही है अपने प्रियतम से, सुनो प्रिय, तुम सुनो प्रिय, सुन घनघोर घटा की गर्जन, आम्र मंजरी की ओट से कोयल की गीतों का वंदन। सुन घनघोर घटा की गर्जन, आम्र मंजरी की ओट से कोयल के गीतों का वंदन। चटक गुलों का बोसा लेते, चटक गुलों का बोसा लेते, गुनगुन करते भ्रमर का गुंजन। तपती धरा के प्यासे अधरों पे बूंदों के बाणों की तर्पण, सुन घनघोर घटा की गर्जन। देखो प्रिय, वो देखो प्रिय, स्याह गगन में विद्युत तीरों का, स्याह गगन में विद्युत तीरों का संयम भेदता क्रोधित कंपन। मनुहारित फुहारों में भीगता पृथ्वी का सब जड़ और चेतन। देख नव पल्लव की हरियाली में तरुण घोलते रंगों का यौवन। बहती सरिता का अथाह सागर में, बहती सरिता का अथाह सागर के हृदय अवशेष में मौन समर्पण। सुन घनघोर घटा की गर्जन। नभ से क्षितिज तक मनमोहक इंद्रधनुष के वर्णों का कर्षण। 16 श्रृंगार कर बैठी प्रियसी की, विरह वेदना का ज्यों टूटे बंधन। अश्रुधारा से ऐसे नयनों की, अश्रुधारा से ऐसे नयनों की, सघन घटाओं में घुलता अंजन। रिमझिम रिमझिम करता सावन, मन मयूर का हर्षित नर्तन। सुन घनघोर घटा की गर्जन। सुनो प्रिय, तुम सुनो प्रिय, नवोन्मेष के कौतूहल का, नवोन्मेष के कौतूहल का जीवन में पहला पदार्पण। देखो प्रिय मेरी आँखों में, देखो प्रिय मेरी आँखों में सजीव होता दोनों का ये स्वप्न। रिमझिम सावन ने है सजाया भूली बिसरी यादों का आंगन। मधुरम स्मृतियों की सरगम में, मधुरम स्मृतियों की सरगम में नवजीवन का अग्रिम स्पंदन। देखो प्रिय, तुम देखो प्रिय, मेरे भीतर में सजीव होता हम दोनों का ये मधुर स्वप्न। नवजीवन का अग्रिम स्पंदन। सुन घनघोर घटा की गर्जन, सुन घनघोर घटा की गर्जन। बिल्कुल, भाषा और भावों का भी बहुत, और वही चित्रण सा हो गया जैसे गज है ना, फूलों का गजरा पहने हुए है प्रेयसी और इस तरह से बता रही है। बहुत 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 कालिदास की कल्पना, बेशक। और भाषा का सौंदर्य प्रतिम, बहुत शुद्ध भाषा। दोनों करो, दोनों करो। कितनी जल्दी जिंदगी गुजर जाती है, कितनी जल्दी जिंदगी गुजर जाती है। प्यास बुझती नहीं, बरसात चली जाती है। कितनी जल्दी ज़िंदगी गुजर जाती है, प्यास बुझती नहीं, बरसात चली जाती है। तेरी याद कुछ इस तरह आती है, तेरी याद कुछ इस तरह आती है। नींद आती नहीं मगर रात गुजर जाती है, नींद आती नहीं मगर रात गुजर जाती है। बहुत प्यार से बुलाती हूँ हरप्रीत कौर पवेजा जी को। और फिर हम आग्रह करेंगे स्टेफी जी से कि अपनी रचना तैयार रखें, डॉक्टर रोमिका वडेरा जी से और अर्चना गुप्ता जी से। आइए हरप्रीत जी।
अब नहीं जाऊंगी तौर पे थोड़ा सा 2-3 मिनट में अब हम नहीं जाएंगे। तरन्नुम में पेश कर रही हूँ। टाइटल अभी सोचा नहीं है, मान लीजिए यही है, वृंदावन, जो हमने थीम रखा हुआ है CLS में। तो राग मल्हार में मेरी ये कॉम्पोजिशन, कविता खुद की, और इसको स्वरों में भी खुद ही बांधने की कोशिश की है। उमड़ घुमड़ कर आए घटाए, उमड़ घुमड़ घटाए, छम छम पानी बरसाए, बूंद बूंद मोती बन जाए, तो खिलते जाए, ऋतु सावन आई मन भावन, रिमझिम तान सुनाए सावन, पपिहा पीहू गान सुनाए, राग मलार की बंदिश भाए, मन मयूर को यूं हर्षाए, पंख फैलाए नाचे गाए, बादल बरस बरस दिन रात, धरती पर अपनी प्रीत लुटाए, प्रीत की गागर छलकी जाए, प्रीत की गागर छलकी जाए, भीगी धरती भीगा अंबर, भीगे उपवन नदियाँ सा, भीगा रास्ता भीगी मंजिल, भीगे तुम और हम और हर दिल, भीगा गाँव भीगी नगरी, भीगा मंदिर भीगी मस्जिद, भीगे पेड़ पशु नर नारी, हर्षी देख वसुंधरा सारी, निखर सवर हरी चुनरिया ओढ़े प्यारी, बूंदों की भर के पिचकारी, खेले होरी कृष्ण मुरारी, भीगी चुनरी भीगी गगरी, भीगी रूह भीगी मन नगरी, सारी प्यास मिटी मन मोहन, सुनी मनोहर मुरली प्यारी, सावन की फुहार में प्रेम में डूबे सब नर नारी, प्रेम में डूबे नर नारी। थैंक यू। बहुत बहुत खूबसूरत। प्रेम में डूबे सब नर नारी, और उसी तरह से आपके गीत में भी डूब गए यहाँ पे जो भी प्रेजेंट हैं। स्टेफी जी से अनुरोध करूँगी। Steffi ji is a very good painter as well. She writes very well, and lately she's written on philosophical lines and very impressive paintings and poetry as well. So firstly, thank you Anu ma'am for the lovely introduction. Okay, so good evening everyone. Since we have gathered this evening to recite and share our monsoon musings, I penned down this poem a few days back. It's called Monsoon Dreams.
In the poem, I have fantasized about a child who tells his mother that it's raining outside and he wishes to go and play outside in the rain because he finds it magical. And then I also talk about various other aspects of the monsoon season, such as petrichor and earthworms, which all of you would agree that add to the delight of the monsoon season, because there is no person, I think, here who would say he or she doesn't like petrichor, right? And since I'm into painting, like Anu ma'am just said, I also conclude the poem with my desire to paint the entire visual at the end, so that I can keep it as a record for myself. So without further elaboration, I'll go ahead with the recital. This is how it goes. Monsoon Dreams. Look, Mommy, the rains have created magic, exclaimed Ronnie, as I stepped out of the house to drench myself in the tranquility of Mother Nature. Clumps of ferns grew by the side, and I saw a robin with a twig in its beak perch on the branch of the tree alongside. I could smell petrichor everywhere, the loveliest olfactory delight for sure. Icing on the cake during monsoon indeed, a manifestation of the amalgamation of bounties of our planet. When earthworms rise from their deep slumber and adorn the topsoil with fertility. When water drops shine like jewels on laminas of varied hues, shapes, and sizes. When the glossy plumaged birds could be seen flapping their wings with utmost glory in the sky. When the faint, far-off sounds of the mills did not bother me for sure. I saw mischievous little fellows splashing water on one another, sailing paper boats indifferent to the impending anger of their mothers. Grown-ups' efforts to save themselves from getting wet ended up in futility, and I sat reposed on the swing of the terrace, gazing at the ivy cottage in front, painting the splendid view. For it is Indradev's grantings which I cherish and must record. How I wish for time to stand still, if only nature's benevolence could continue. Thanks. Thank you for listening. डॉक्टर रोमिका वडेरा जी से। मैम एक डेंटिस्ट भी हैं और दांतों के साथ साथ दिल का भी इलाज करती हैं कविताओं के माध्यम से। आप सब ने इतना सुंदर शब्दों में बरसात के मौसम का जिक्र किया है। मैं एक बहुत ही सरल भाषा में और जो छोटे छोटे मज़े हम बरसात के लेते हैं उनका वर्णन करूँगी। मेरी कविता का शीर्षक है वो देखो बरसा झमझम बारिश का पानी। वो देखो बरसा झमझम बारिश का पानी, हर तरफ मुस्कुराए हर पत्ती और प्राणी। फूलों ने फैलाया है रंगों का मेला, उछलते खेलते भागते बच्चों का रेला। कागज़ की किश्ती को तैराता प्यारी सूरतों का ये अंदाज अलबेला। हिबिस्कस की लाली अमलतास की पीली, पत्तियों से महकी हैं फिजाएं भी रंगीली। वो देखो बरसा झमझम बारिश का पानी, खिलखिल जाए हर पत्ती हर प्राणी। वो टप टप गिरता पानी का शोर, वो छप छप कर जाती गाड़ियों की दौड़। वो वृक्षों की ओड़ में खड़े लोगों की भीड़, वो चहकते पक्षियों की उड़ने को होड़। देते केवल एक ही संकेत हर ओर, बरस रहा झमझम बारिश का पानी। खुशी से लहलहाए हर पत्ता हर प्राणी। बादल बरसे छाई घटा घन घोर, घनन घनन घिर आई बारिश चहु ओर। पंख फैलाए घूमते मोरों का शोर, सावन मास का हुआ जो शुभ आगमन। आओ मिल बैठे हो जाएं इस आनंद और बारिश में पूरी तरह विभोर। वो देखो बरसा झमझम बारिश का पानी, आनंदित होती हर पत्ती हर प्राणी। फिर से याद आई बारिश में आज वो कागज़ की कश्तियों की कतारें, वो माँ के बनाए पकोड़े का स्वाद, गर्मा गर्म चाय और खीर भी साथ। सावन माह का जब होता है शुभ आगमन, मानो ईश्वर ने किया हो सबका अभिनंदन।
आओ सब मिलकर हो जाएं इस आनंद में सराबोर, क्योंकि वो देखो बरसा झमझम बारिश का पानी, हर कोई खुश है चाहे हो वो कोई पत्ती हो या प्राणी। थैंक यू। बहुत बहुत सुंदर पोइट्री आपने पढ़ी मैम। अर्पणा गुप्ता जी। ओके, सच्ची कहानी है मैं और मेरी कहानी। रिमझिम सावन में हर बूंद में मिलती एक नई आस, जो मेरी अधूरी ख्वाहिशों को देती है एक नई सांस। मैं और मेरी कहानी। सावन की इन बूंदों में जैसे साथ चलती, मैं खुद को फिर से पा लेती। उस बूंद बूंद में अपनी पुरानी याद ताज़ा कर लेती। मैं और मेरी कहानी। कभी कभी लगता ये बारिश करती मुझसे बात, मेरे दिल को सुनती और रहती हरदम मेरे साथ। मैं और मेरी कहानी। नन्हे कदम कीचड़ में फिसले, हंस हंस के गिर गिर के संभले। कभी बनाई थी नाव कागज की बारिश में, बचपन के वो दिन तो हमारी सी ख्वाहिश में। मैं और मेरी कहानी। जैसे मैम ने कहा, चाय की प्याली पकौड़ों की थाली, जब आए बरखा भर जाए दिल जो कभी था खाली। वो भीगी सड़कों पर नंगे पांव दौड़ना, वो बिना किसी चिंता के खेलना कूदना, रेत के केले बनाना, पत्तों के बर्तन बनाना, सजाना, मिट्टी में लोट-पोट होकर घर वापस आना, मम्मी की डांट सुनाना। लगती है ये यादों का खजाना। मैं और मेरी कहानी। जब बड़े हो गए, सावन का मतलब बदल गया। सावन का वो जादू कहीं खो जाना, कहीं खो जाता तो बूंदें जो कभी दिल में हलचल मचाती, अब सब एक और मौसम बनकर रह जाती। मैं और मेरी कहानी। जिम्मेदारी के साथ जैसे सावन का रंग फीका हो गया, अब भी दिल के किसी कोने में सावन खो गया। सावन तो बदल जाता, पर बचपन का रंगीन सपना अभी भी बसा रहता। मैं और मेरी कहानी। अब मैंने समझा ये रिश्ता क्या कहलाता है। कहता है, पुरानी यादों को छोड़ एक ले नया मोड़, जहाँ हर बूंद तुम्हारे सपनों को सींचे और हर फुहार में नए अरमानों को आगे खींचे। मैं और मेरी कहानी। जैसे बूंदें धीरे धीरे धरती को भिगोती, वैसे ही उम्र के साथ मैं रिश्तों को संजोती। मैं और मेरी कहानी। रिमझिम सावन का ये पैगाम, हर बूंद में एक नया अरमान, एक घटा के बाद एक नई उड़ान। मैं और मेरी कहानी। जैसे साथ होते इंद्रधनुष के 7 रंग, वैसे ही बरखा ले आती हर दिल को संग। और फिर कहता, दिया मैंने चीज़ों को गलत नज़रिया, खो गई इस बीच मेरी दिनचर्या। जिस सोच में मैं रहती थी कभी बारिश और परियां, आज उसी में बह गया दिल का दरिया। आज मैं और मेरी कहानी। थैंक यू। बहुत खूबसूरती से आपने जीवन के उतार चढ़ाव को पिरोया। मैं और मेरी कहानी और मौसम की तरह ही जिंदगानी। अब हम इस कार्यक्रम के आखिरी पड़ाव की तरफ बढ़ रहे हैं। परमिंदर सोनी मैम, अश्विनी कुमार सर, डॉक्टर सुनीत मदान जी और अफान येसवी सर को सुनेंगे। आप सबका स्वागत करती हूँ इन पंक्तियों के साथ कि बरसात का बादल तो दीवाना है क्या जाने, बरसात का बादल तो दीवाना है क्या जाने,
किस राह से बचना है, किस छत को भिगोना है। कितने बेताब थे रिमझिम में पिएंगे लेकिन, कितने बेताब थे रिमझिम में पिएंगे लेकिन। चाय की बात कर रही हूँ। आई बरसात तो बरसात पे रोना आया। शुक्रिया अनु। सुमिता मैम, सभी मित्रगण और गुणीजनों, सबको नमस्कार प्यार से। वही बारिश का चल रहा है, तो मेरी कविता का नाम है अमृत वर्षा, पर उसके पहले एक कुंडलिया छंद में। ताका झांकी में फंसे बादल सूरज संग, ताका झांकी में फंसे बादल सूरज संग, रूप दिखा अरु छिप रहे अपना मोहक अंग। अपना मोहक अंग दिखा सबको तरसाते, अनुपम छटा बिखेर मोतियों सा बरसाते। सोनी हुई विभोर देख यही दृश्य बाकी, कर रही सूर्य किरण धरा पर ताका झांकी। सोनी हुई विभोर देख यही ताका दृश्य बाकी, कर रही सूर्य किरण धरा पर ताका झांकी। अमृत वर्षा। अंबर की छटा में आज अजब बेबाकी है, अंबर की छटा में आज अजब बेबाकी है, मानो अमृत वर्षा भरपूर होना बाकी है। निर्मल नीर पिला रही नदियाँ अनेक, निर्मल नीर पिला रही नदियाँ अनेक, पर अतृप्त हृदय में प्यास अभी बाकी है। खारापन लिए सागर विकराल विशाल, उसमें मंथन कर अमृत उत्पत्ति बाकी है। शीतल चांदनी बिखरे चहुं ओर धरा पर, शीतल चांदनी बिखरे चहुं ओर धरा पर, अभी विह्वल मन में शीतलता बाकी है। हो उन्मादित हृदय, हो उन्मादित हृदय, बोल मीठे मृदु सुधा से, इसी स्नेह वर्षा से हर मन भिगोना बाकी है, हर मन भिगोना बाकी। थैंक यू। हम बहुत सुंदर शब्दावली और सावन की बूंदों की तरह ही बरस गई हम सबके हृदय पे। अश्विनी कुमार सर से आग्रह करूंगी। उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी और उसके माध्यम से मुझे पता चला था कि हम वैसे कुत्ता बोलते हैं हिंदी में, लेकिन श्वान होता है उसका एक व्यंग्य। बहुत अच्छे लिखते हैं, बहुत अच्छे व्यंग्यकार हैं। बहुत बहुत स्वागत है। आज आपकी कविता में व्यंग्य है? नहीं। हाँ, चलिए आपकी कविता के माध्यम से उन्हें श्रद्धांजलि। थैंक यू मैम, और रेखा मैम का खास तौर पे जिन्होंने मुझे मौका दिया है। सावन के ऊपर तो नहीं है कविता, पर जीवन के 4 पड़ाव हैं उनके ऊपर है। जो नहीं मिला शीर्षक है। बचपन सुंदर पाया था, है बचपन सुंदर पाया था, हर चीज़ पे दिल ललचाया था। बचपन सुंदर पाया था, हर चीज़ पे दिल ललचाया था, किए गए हठ पूरे कितने, टूटे थे खिलौने इतने। हठ पूरी होने पर खुशी बहुत मनाई थी, खिलौना कोई टूटने पर आई बहुत रुलाई थी। पर हठ करने पर भी न मिलने वाली चीज़ों को कब था मैंने याद किया, कब दिल में शोक मनाया था। जो नहीं मिला वो भूल गया, जो नहीं मिला वो भूल गया। फिर मस्त जवानी आई थी, फिर मस्त जवानी आई थी, दिल ने ली अंगड़ाई थी। कहीं दिल लगाने की सोची थी, कुछ प्यार पाने की सोची थी। दोस्त बने पहचान हुई पर, दोस्त बने पहचान हुई पर, हृदय मिला ना प्यार मिला। पर कब मैं संतप्त हुआ उन चाहतों का जब लोप हुआ, कब अश्रु ढलके नैनों से, जो नहीं मिला वो भूल गया। फिर पाया सियानापन भी था, फिर पाया सियानापन भी था, कुछ का तब अपनापन भी था। कुछ दौलत थी कुछ नाम भी था, हिस्से में कुछ मेरे आया आसमान भी था। फिर भी कुछ कुछ शेष रह गया, पर मिले में ही संतुष्ट रहा, पाए को ही भोगा जीवर। अधपूरी रह जाने वाली मन की उन इच्छाओं पर, कब मैंने हाथ मला था, कब बैठा पछताया था। जो नहीं मिला वो भूल गया। अब आया ये बुढ़ापा है, अब आया ये बुढ़ापा है, कभी लगता ये स्यापा है। दांत है कुछ टूट गए, बाल है कुछ रूठ गए।
धीमा सा कुछ सुनने लगा है, ताकत का दम निकलने लगा है। फिर भी कितना आदर है, करते कहीं अभिवादन है। फिर भी कितना आदर है, करते कहीं अभिवादन है। क्या हुआ जो नहीं पूछते अपने, रह गए जो अधूरे सपने। जो करते आदर अभिवादन, सत सत है प्रणाम उन्हें। जो नहीं पूछते उनसे भी कब बैर मुझे, पर साथ नहीं जो उन अपनों पे, या कि अधूरे टूटे सपनों पे। मैं कब रोता हूँ, दुनिया को कब अपनी कथा सुनाता हूँ। जो नहीं मिला वो भूल गया, जो नहीं मिला वो भूल गया। आपने 4 पड़ावों की बात की, तो पतझड़, सावन, बसंत, बहार 4 मौसम भी है। किसी न किसी तरह से जोड़ देंगे आपकी कविता को सावन के साथ। डॉक्टर सुनीत मदान आ चुके हैं हमारे बीच में। पॉइंसेटिया नाम की इनकी इंग्लिश की बहुत ही ब्यूटीफुल पोम्स की बुक है और हिंदी में भी लिख रही हैं। आज इंग्लिश पोम शेयर कर रहे हैं हमारे साथ। So what I'm going to present is more in Alexandrine format, a little flexible, and this actually is 12 syllables per line with so I'll start off with ebbs and flows of the sea synchronize my heartbeats, silently grieving the emptiness of my dreams. Impurities of mind in the dark laden skies, my heart longs a paradise without deception. With whiff of petrichor, I smell hope mixed with pain. Sighs released from the soil get carried by downdrafts. Your words of love, your words of tender love, float like a bird in breeze. You are the muse of my favorite monsoon song. You are the muse of my favorite monsoon song. Thank you. What a beautiful poem. हाँ जी, अफान जी। हाँ जी, हाँ जी। बहुत और बहुत प्यारी। यस। लीजिए अफान से। थैंक यू। मैम जेंडर बैलेंस भी करना होता है। Rain and earth, you were away from me. The heart was restless. The eyelids dropped. I heard your footsteps. I rolled over in the bed. The curtains fluttered. The breeze rushed in. I felt your tender touch. Memories flashed back. Bodies entwined in love. The rain poured swiftly. I walked into the shower. Desires were racing. The mind was aflame. The night was dark. I ran out into the rain. You were far, you were away no more. The clouds played music. The lightning flashed. I was rain. You were the earth. Thank you. Thank you, ma'am. और अब मैं बुलाना चाहूँगी CLS की अध्यक्षा चेयरपर्सन सुमिता मिश्रा मैम को। ये समाज साहित्य और अपने कार्यक्षेत्र में एक ऐसा सशक्त हस्ताक्षर हैं जो ना केवल इस लिटरेरी सोसाइटी को स्टीयर कर रही हैं, पर मुझे लगता है जनमानस से जुड़ी हुई शब्दों को अगर कोई इतनी सजगता से, इतनी सरलता से लेके आ रहा है तो मैम उसका एक बहुत ही सशक्त उदाहरण है। और हम बहुत लकी हैं मैम कि आप हमारे बीच में प्रेरणा स्वरूप भी हैं और एक मित्र की तरह भी आप हमारे से जुड़े रहते हैं। बहुत बहुत आदर से आपको बुलाना चाहूँगी और अपनी ही पंक्तियों से आपको इस मंच पे बुलाना चाहूँगी कि गमे ताबूत सर रखकर कहाँ जीवन बदलता है। गमे ताबूत सर रखकर कहाँ जीवन बदलता है। मुकद्दर से हार थककर कहाँ जीवन बदलता है। जो पतझड़ को समझते हैं वो ये भी तो समझते हैं, जो पतझड़ को समझते हैं वो ये भी तो समझते हैं। बहारों की राह तक कर
कहाँ जीवन बदलता है बहारों की राह तक कर। बहुत बहुत प्यार से मैम आपको बुलाना चाहूँगी, आपकी कुछ कविताएं सुनना चाहेंगे। थैंक यू अनु। सबसे पहले तो यहाँ पे आए हुए सभी पोएट्स एंड पोएटिसेस ज़्यादा पोएट्स notable by their presence, but all are poets को बहुत ढेर सारी मुबारकबाद और बधाई। जो ये रिमझिम सावन की शाम आज सजोई गई है, जिसमें रेखा जी और अनुरानी जी ने एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। एंड आई हैड सेड दैट वी वांट द थीम ऑफ you know the magic of monsoons, और ये रिमझिम सावन फ्रेज रेखा जी ने ही सुझाया था। We were on WhatsApp chat late at night, so मुझे बहुत खुशी है कि ये शाम इतनी खूबसूरत और इतनी खुशबू भरी बनी है, जिसमें इस मौसम का हर शेड, हर रंग, हर पहलू ये त्योहारों से जुड़ा है, ये रिवाजों से जुड़ा है, ये यादों से जुड़ा है, ये वस्ल से जुड़ा है, जुदाई से जुड़ा है, आस से जुड़ा है, तड़प से जुड़ा है। इतनी सारी चीज़ों से हमारी परंपरा में और हमारे संस्कृति में सावन का महत्व है। ये श्रद्धा से जुड़ा है, ये एक तरह से प्योरिफिकेशन से जुड़ा है, जब बहुत सारी चीज़ें लोग खाना पीना छोड़ देते हैं, क्योंकि वाह इतने सारे पहलू हैं। नहीं, इससे भी जुड़ा है कि हमारे हौसले नहीं गिरने वाले। एक आध ये एंड बहुत ही आनंद लगा मुझे। वो सब पहलू हर किसी ने अलग अलग ढंग से यहाँ पे दर्शाए और हाईलाइट किए। तो but I just want to add two things. First, that we must get we must reach out to more men to participate. Because yes, it is not a kitty party, girls. We are not just coming here to listen to each other and say, I love your sari, you know. Of course, you can say that to me, most welcome. But you understand what I'm saying. And secondly, I think we should enforce each one bring one. Because अभी यहाँ पे ना हम लोग सभी हैं, बस सब एक दूसरे को सुनने वाले ही हैं। हाँ, देखो जेन्युइन ऑडियंस ललित और रीटा है, एंड आई थिंक पीछे डॉली जी है, यस, एंड आलोक सर है, एंड अच्छा अफान ने तो सुना लिया। सो आई थिंक दे नीड स्पेशल अप्लॉज, एंड रक्षिता हियर, मधु है बैक एंड। सो ईच वन ब्रिंग वन प्लीज, सो दैट कि कोई ऑडियंस तो हो सुनने वाली। जितने लोग यहाँ बैठे हैं वो सिर्फ इसलिए बैठे हैं कि अब मेरी बारी पे सबने सुना था, तो मुझे भी बैठना पड़ेगा जब तक सब लोग बोल नहीं लेते हैं। सो विच इज़ अ बिट अनफेयर टू, आई थिंक एवरीवन's राइटिंग, एंड CLS इज़ अ बिग इनफ फैमिली नाउ, तो सबके कोई ना कोई फ्रेंड या फैमिली होंगे जिन पे आप इतनी धौस जमा सकते हो कि भाई चलना पड़ेगा। सो काइंडली डू दैट फॉर द फ्यूचर। Normally we do it on a weekend, but then, you know, later doesn't suit everyone. And in any case, we started around 5, 5:15, because then people also want to be home by 7, latest 7ish, because, you know, सबका अपना एक शेड्यूल और फैमिली टाइम, डाउन टाइम होता है। नॉर्मली हम वीकेंड पे करते हैं, बट ये वाला वीकेंड भी लॉन्ग वीकेंड था, इसलिए हमने फ्राइडे नहीं रखा, क्योंकि फिर लोग प्लान्स होते हैं यहाँ पे। यू नो, चंडीगढ़ इज़ क्लोज टू सो मेनी places, so that's why we kept it on a Thursday. अच्छा, and now अब क्योंकि आप लोग को मैंने सुना है, तब आपको मुझे सुनना पड़ेगा। Applying the same principle. Actually, I have a book called Petrichor in English, and but I didn't have the time to actually leaf through the book to find what I want to read. So this is what I got printed out from my phone while leaving office. So it's not even a poem, मतलब मैं इसको पोएम बनाने की उम्मीद रखती हूँ, पर ये अभी फ़िलहाल मुझे लगता है कि शायद ये कुछ ख्यालात हैं, थोड़ा सा सावन से जुड़े हैं, थोड़ा सा नहीं भी जुड़े हैं, तो आपके पेश है।
हमें चुप रहने दो। अब हमें यहाँ पे लेट मी एक्सप्लेन कि क्योंकि हम लखनऊ से हैं तो वो नेचुरली आया। नाउ मे बी आई शुड री राइट इट एज मुझे, बट एनीवे हमें चुप रहने दो, हमें चुप रहने दो इस रिमझिम सावन में, मन के नए सीलेपन में हमें जीने दो। एक बादल कुछ बोल गया है, एक बादल कुछ बोल गया है, मेरे तन मन में गूंज रही है उसकी सांस, उसके लफ्ज़, एक अजीब उमस वो छोड़ गया है। वो बोला मुझसे ऐसे, मैं हूँ उसकी धरती जैसे। वो बोला मुझसे ऐसे, मैं हूँ उसकी धरती जैसे। बरसने भिगाने की बातें, नए गुलों को उगाने की बातें। उफ, जानलेवा था ये लंबा अकाल, मगर दफतन इतनी बारिश। कैसे ये मन भावन सावन आया अचानक मेरे आंगन। एक बादल पर इतना भरोसा, एक बादल पर इतना भरोसा, हाँ है, यही यकीन है अब हर उम्र में साथ वही था, बीती मुश्किलों में साथ वही था। जब भी हम आंख उठाकर देखेंगे ऊपर, जब भी हम आंख उठाकर ऊपर देखेंगे, मेरे आशीष का बादल होगा सर, हर कड़ी धूप में छाया बनकर। सौंधी मिट्टी कुछ हमसे बोल रही है, सौंधी मिट्टी कुछ हमसे बोल रही है, मरने के लिए है हर मौसम बराबर, मरने के लिए है हर मौसम बराबर, जीने के लिए सिर्फ एक पल यही है। बारिश बिजली हवाओं का पता, यही तो है उमंगों का पता। बारिश बिजली हवाओं का पता, यही तो है उमंगों का पता। जिस पल में मिले साथ दिलबर, भीग लो उस बारिश में जी भर। फिर ये रंग भरा सावन हो ना हो, फिर ये रंग भरा सावन हो ना हो, संग सखा श्रृंगार और यौवन हो ना हो, संग सखा श्रृंगार और यौवन हो ना हो। इसीलिए फिर कह रही हूँ, मुझे चुप रहने दो। You know how women say, I have nothing to say, and they will keep saying it. इसीलिए फिर कह रही हूँ, मुझे चुप रहने दो, हमें चुप रहने दो, अनकही नज्म को जीने दो। एक बादल एक भूमि, एक बादल एक भूमि की दास्तां को होने दो, हमें इस भादों चुप रहने दो। बेहद खूबसूरत कविता, और जो फिलोसॉफिकल अंडरटोन्स हैं वो कितनी ही सुंदरता से आते हैं। और ये खासियत रही है आप सबकी भी कविताओं में कि वो दिल को अंदर तक छूते हैं, और एक जो शायद हम कवि हैं इसलिए इसको इतनी गहराई से महसूस भी कर पाते हैं एक दूसरे की बातों को। तो बेहद बेहद खूबसूरत कविता मैम, बहुत बहुत बधाई आपको। और अब हम, जैसे मैंने कहा था कि ये आखिरी पड़ाव था, आप सबको तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। और जैसा कि हमारी रचनाओं में भी, सबकी रचनाओं में छलक गया है कि कभी बने ये जुल्फ़ घनेरी, कभी अश्रु की धार बने। मेघों के लिए कहती हूँ कि कभी बने ये जुल्फ़ घनेरी, कभी अश्रु की धार बने, कभी राग में ऐसे उतरे, अमर राग मल्हार बने। बहुत बहुत आभार आप सबका, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। आप हम सबके यहाँ जुड़े, और अगली बार से ऑडियंस हॉल की तरह फिल होगा, मैम ने जैसा कहा है, तो और सुनने वाले भी होंगे।